How are you? Hope all of you are fine and safe at your home. Students, today we will start our chapter number 5, Women Change the World. Now, in the previous chapter, we saw how women's work in the home is not recognized as work. And we also read how doing household work and taking care of family members is a full-time job and there are no specific hours at which it begins or ends. Now, in this chapter, we will look at our work outside the home and understand how some occupations are seen to be more suitable for men than for women. तो इस चैप्टर में स्टूडेंट्स हम इस चीज के बारे में समझेंगे कि ऐसे कौन से occupations हैं जो suitable हैं men और women के लिए. And we also learn about how women struggle for equality. कि किस तरह से जो महिलाएं हैं वो equality के लिए struggle कर रही हैं, संघर्ष कर रही हैं. Getting an education was and still is one way in which new opportunities were created for women. Now, this chapter will also briefly trace the different types of efforts made by women's movement to challenge discrimination in more recent years. Now, our first topic is fewer opportunities and rigid expectation. Now, a lot of children in Rosie Ma'am's class drew women as nurses and men as army officers. The reason they did this is because they feel that outside the home too, women are good at only certain jobs. For example, many people believe that women make better nurses because they are more patient and gentle. This is linked to women's role within the family. Similarly, it is believed that science requires a technical mind and girls and women are not capable of dealing with technical things. स्टूडेंट्स यहाँ पर रोजी मैम ने एक एक्टिविटी दी थी स्टूडेंट्स को करने के लिए जिसमें उन्हें मेल इमेज और फीमेल इमेज में कैटेगरी वाइज एक डाटा रखना था जिसमें कितने टीचर्स हैं, फार्मर, फैक्ट्री वर्कर, नर्स, साइंटिस्ट, पायलट. तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ने नर्सेस का जो रोल है उसके लिए वुमेन्स को और आर्मी ऑफिसर का मैन के लिए लिखा. तो ये सब उन्होंने इसलिए किया क्योंकि जैसा वो देखते हैं कि जो वुमेन्स होती हैं वो बाहरी दुनिया में भी कुछ सर्टेन जॉब्स के लिए ही फिट होती हैं. एग्जांपल ऐसा कि बहुत सारे लोगों का ये विश्वास है कि जो वुमेन होती है वो बहुत पेशेंस वाली होती है इसीलिए वो नर्स का जॉब बहुत अच्छे से कर सकती है. और कुछ ऐसा सोचते हैं कि जो वुमेन्स होती हैं कि जो साइंस है उसके लिए बहुत टेक्निकल माइंड की ज़रूरत होती है और गर्ल्स में और वुमेन्स में ये सब होता नहीं कि वो कुछ टेक्निकल थिंग्स को कर सकें. Because so many people believe in these stereotypes, many girls do not get the same support that boys do to study and train to become doctors and engineers. In most families, once girl finishes school, they are encouraged by their families to see marriage as their main aim in life. कि कुछ जो ऐसा मानने वाले लोग हैं जो stereotypes होते हैं कि जो girls हैं उनको same support जो boys को हम देते हैं पढ़ाई में वो नहीं मिलता है. तो जब लड़कियां जो होती हैं अगर उनकी पढ़ाई कंप्लीट हो गई तो उनको उनकी फैमिली जो है वो एनकरेज करती है कि वो मैरिज कर ले. जैसे उनका जो मेन एम है लाइफ का वो मैरिज करना है. नाउ इट इज इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दैट वी लिव इन अ सोसाइटी इन विच ऑल चिल्ड्रन फेस प्रेशर फ्रॉम द वर्ल्ड अराउंड देम. समटाइम्स दीज कम इन द फॉर्म ऑफ डिमांड्स फ्रॉम एडल्ट्स. एट अदर टाइम्स दे कैन जस्ट बी बिकॉज ऑफ अनफेयर टीजिंग बाय अवर ओन फ्रेंड्स. Boys are pressurized to think about getting a job that will pay a good salary. They are also teased and bullied if they do not behave like other boys. Now you may remember that in your class 6th book you read about how boys at an early age are encouraged not to cry in front of others. कि ये बहुत इम्पॉर्टेंट होता है ये समझना कि हम एक सोसाइटी में रहते हैं और वहाँ पर बच्चों के ऊपर बहुत सारा प्रेशर होता है पूरे वर्ल्ड के चारों तरफ से. कभी कभी पेरेंट्स की जो डिमांड होती है एडल्ट्स की जो डिमांड होती है उसके कारण कुछ जो बाकी टाइम रहता है कि वो अनफेयर टीजिंग होती है उनके खुद के फ्रेंड्स के द्वारा. बॉयज़ को हमेशा प्रेशराइज्ड किया जाता है कि वो एक अच्छी जॉब के लिए सोचे जिसमें अच्छी गुड सैलरी मिल रही हो. उनको टीज किया जाता है, उनको बुलेट किया जाता है कि वो दूसरे लड़कों जैसा बिहेव ना करें. तो आपको रिमेम्बर होगा क्लास 6th में आपने पढ़ा है कि जो बॉयज हैं वो दूसरों के सामने नहीं रोते, ऐसा उनको छोटी सी एज में सिखाया जाता है. स्टूडेंट्स हियर वन स्टोरी इज गिवन टू यू. लाइक जेवियर वॉज हैप्पी विद द रिजल्ट ऑफ हिज 10th बोर्ड एग्जाम.
Though his marks in science and maths were not high, he had done well in his favorite subjects, history and languages. When his parents saw his report card, however, they did not look pleased at all. कि जेवियर अपने 10th क्लास के रिजल्ट से बहुत ज़्यादा खुश है कि उसको साइंस और मैथ्स में उतने अच्छे नंबर नहीं मिले, लेकिन उसके फेवरेट सब्जेक्ट में उसने बहुत अच्छा किया। तो जब उसके पेरेंट्स ने उसका रिपोर्ट कार्ड देखा तो वो बिल्कुल भी खुश नहीं दिखे। दैट माय गुडनेस जेवियर, यू हैव मैनेज्ड ओनली 65% इन मैथ्स, योर मार्क्स इन फिजिक्स आर लो टू। यहाँ पे जेवियर की जो मदर है वो उसे डिसअपॉइंट कर रही है। आई नो मम्मा, बट इट्स ओके बिकॉज आई डोंट वॉन्ट टू टेक मैथ्स और साइंस, आई वॉन्ट टू स्टडी हिस्ट्री। तो जेवियर कहता है कि ठीक है मम्मी, कोई बात नहीं, क्योंकि मुझे मैथ्स तो लेनी नहीं है, मैथ्स साइंस, मुझे तो हिस्ट्री पढ़नी है। देन जेवियर्स फादर सेड दैट, व्हाई डू यू वॉन्ट टू टेक हिस्ट्री, तुम हिस्ट्री क्यों लेना चाहते हो, थिंक अबाउट योर फ्यूचर, अपने भविष्य के बारे में सोचो, यू हैव टू गेट अ गुड जॉब, तुम्हें एक अच्छी जॉब चाहिए, एंड हिस्ट्री विल नॉट हेल्प, इट हैज नो स्कोप, और हिस्ट्री इसमें मदद नहीं करेगी, उसमें कोई स्कोप नहीं है। जेवियर कहता है बट आई डोंट लाइक मैथ्स और साइंस, कि मुझे मैथ्स और साइंस बिल्कुल पसंद नहीं। देन देयर पेरेंट्स प्रेशराइज्ड हिम दैट बी सेंसिबल सन, टेक मैथ्स एंड यू कैन स्टडी कंप्यूटर्स साइड बाय साइड, द जॉब मार्केट फॉर कंप्यूटर्स इज वेरी गुड, कि तुम मैथ्स लो और साइड से कंप्यूटर करते जाना, और कंप्यूटर्स में बहुत अच्छा है मार्केट जॉब के लिए। Now students, this is the topic of that fewer opportunities and rigid expectations, कि opportunities बहुत कम है और लोगों की expectations जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं। So you have to read that portion and try to understood it once again.